everyone and welcome back to Mind Review. I'm Sakshi Kaushik and आज की वीडियो थोड़ी सी डिफरेंट होने वाली है बिकॉज ये वीडियो है Q&A यानी कि क्वेश्चन एंड आंसर. सो अ फ्यू वीक्स बैक आई पोस्टेड अ Q&A ऑन Instagram जहां पे मैंने आप लोगों को बोला कि शूट करो अपने questions, जो भी सवाल है आप लोगों के मन में आप मेरे को बताओ एंड आई विल ट्राई माई बेस्ट टू आंसर इन वट एवर कैपेसिटी आई कैन. So I got a lot and lot and lot of questions. I have them all in front of me and I will be trying to answer all of these questions one by one. In questions ka answer maine Instagram ki stories par bhi diya tha waise. The Instagram handle is @mindreview1. However, a lot of people said that ma'am or Sakshi, we are not on Instagram or we are on a social media detox. So why not you create a YouTube video for the same. So that is why मैं उसी चीज की एक वीडियो भी बना रही हूँ जहां पे आपके सारे सवालों के जवाब एक ही जगह आपको मिल जाएंगे. So let's get started. So the first question is, मैं आपको साथ में क्वेश्चन भी डिस्प्ले कर देती हूँ. So is GT general test compulsory for BA in psychology? So I am assuming कि ये जो सवाल पूछा गया है this is for CUET UG entrances of psychology. So no, a general test is not compulsory. जो revised syllabus है CUET UG का, according to that you have your 12th class psychology chapters. जो NCERT की book है chapter 1 to chapter number 12, all of those chapters you have for your syllabus. Okay, now the next thing is 221 out of 300 PG score, any chance in DU general category? So this is something these type of questions a lot of people have asked ki kya koi chance hoga is particular score mein. So I would not like to break any dreams or hearts at the moment, but considering Delhi University jahan pe cutoff bahut zyada high jata hai and also the seats are limited, so probably the chances are bleak. So I would recommend all of you who have given the CUET PG, who have your scores and are waiting for cutoff from different universities, please regardless of your score, whether high, low, intermediate, whatever the score is, please focus on other universities entrances as well. Bahut sari aisi universities hain jo CUET PG ke score ko consider nahi karti hain, जो अपना खुद का एंट्रेंस एग्जाम लेती हैं, तो आप लोग प्लीज उन यूनिवर्सिटीज के एंट्रेंसेस को भी दीजिए ताकि आपके कोई भी जो है चांसेस वो कम ना रहे. नेक्स्ट क्वेश्चन वी हैव दी, नाउ यू आर प्रिपेयरिंग फॉर एमफिल. सो यस, आई एम प्रिपेयरिंग फॉर द एमफिल इन क्लिनिकल साइकोलॉजी एंट्रेंस. दिस ईयर आई वुड बी सिटिंग फॉर अ लॉट ऑफ दीज एंट्रेंसेस, विश मी लक. ओके, दूसरा सवाल है, योर वीडियोज आर वेरी ग्रेट. ओके, थैंक यू सो मच. ठीक है, next thing is any views about CUET, if we have low score what to do and what to hope for. So again I would say the same thing, agar aapka low score hai to aap us cheez pe ruminate karke there is no use, isn't it? Hai na, what you need to do is identify other universities that are not considering CUET PG score, jo apne khud ke entrances le rahe hain, and sit for those entrances and grab your seat. Theek hai. And other cases, if you really wanted one particular university और आपको चाहिए नहीं मुझे तो अपना PG जो है सिर्फ उसी university से करना है, so you can also consider taking an year break or a drop year, but that you will have to consider the pros and cons for them. ठीक है. Another is, hi, what are you currently pursuing? So I am currently in my final semester of Masters in Clinical Psychology. It's just a matter of 1 or 2 months. I'm giving my final exams in VIVAS and I will be done with MA in Clinical Psychology. Okay. दूसरा क्वेश्चन है, मैम क्या आप रिसर्च मेथड्स पढ़ाओगे? अरे क्यों नहीं पढ़ाएंगे, दिस चैनल इंटायरली इज फॉर द एजुकेशनल फील्ड ऑफ साइकोलॉजी. यहाँ पे आप लोग पहले ही देख चुके होंगे, देर आर सो मेनी एजुकेशनल वीडियोज, इजंट इट, एंड ऑलरेडी देर इज अ पर्टिक्यूलर प्लेलिस्ट फॉर रिसर्च मेथड्स. गो ऑन टू दैट प्लेलिस्ट, सी द वीडियोज, मीन वाइल आई एम क्रिएटिंग मोर फॉर यू. नेक्स्ट क्वेश्चन, ऑर्गेनाइजेशनल साइकोलॉजी के लिए बेस्ट बुक कौन सी है? So UG mein when I was in my undergraduation, I did BA in applied psychology honors. So at that time I had one subject as OB, organizational psychology. Tab maine jo book padhi thi it was by Robbins. There were two more authors but I remember this name, Robbins. So organizational psychology by Robbins, it was a good book, you can refer to that. Okay, the other question is, if you could make a video on how to ace dissertation, some tips and tricks. Okay, so I would say I also need those tips and tricks because I've just finished my dissertation this year.
बट बिसाइड्स ऑल द कॉमेडी एंड एवरीथिंग, आप लोग एक सीरियस टिप जो ले सकते हो वो ये है कि रिव्यू ऑफ लिटरेचर को और अपने रेफरेंसेस को प्लीज सिस्टमैटिक करके रखो, बिकॉज टूवर्ड्स द एंड यू विल बी सुपर कंफ्यूज कि कौन सा पेपर किस यू नो लिटरेचर से लिया है, कौन उसका ऑथर है, क्या उसका रेफरेंस था. सो आई वुड सजेस्ट प्रिपेयर एन एक्सेल शीट. सो इन दैट एक्सेल शीट गिव डिफरेंट कॉलम्स, जैसे कि एक कॉलम है नेम ऑफ द पेपर, ठीक है, जो पेपर का टाइटल है जो आपने रिव्यू ऑफ लिटरेचर में रेफर किया है, उसके ऑथर्स, उसका ईयर ऑफ पब्लिकेशन, देन यू नो द मेजर एब्स्ट्रैक्ट दैट यू हैव टेकन आउट कि उसने क्या किया, क्या फाइंडिंग्स थी एंड एवरीथिंग. यू कैन राइट दैट ऑल्सो ओवर देयर, इट विल हेल्प यू सिस्टमेटाइज द इंटायर प्रोसेस. एंड टूवर्ड्स द एंड ऑल्सो पुट द लिंक टू दैट पेपर, सो दैट वेन एवर यू आर डूइंग द रेफरेंसेज यू हैव इट ईजी कि अच्छा ये मैंने साइट किया है, इसका लिंक ये रहा. ओके, सो दैट्स वन टिप दैट यू कैन डू. Other thing is, other question, how to start preparing for GATE and NET exams. So see, a golden rule hai, chahe aap koi bhi competitive exam ke liye baith rahe ho, there are three things that you must know about. The first thing is the syllabus of that particular exam. Theek hai, this is very basic. You need to know the syllabus. Official websites pe GATE ka bhi syllabus available hai, NET ka bhi syllabus available hai. So know your syllabus. Second thing is know the exam pattern, that whether there is negative marking or not, MCQs hain, MSQs hain, kis type ka question paper aata hai, know about that. And finally, you also need to know about your study material. Now that you have the syllabus, you have the topics in your hand, aapko ye pata hona chahiye ki un topics ko aap kaun se study material se cover karenge. So for UGC NET, I have also created a complete video wherein I have talked about the preparation strategy for the same. Please do refer to that. और गेट का भी सिलेबस काफी ज्यादा यूजीसी नेट के साथ ओवरलैप करता है, बट द डिफरेंस इज नेगेटिव मार्किंग इन गेट एंड मल्टीपल सेलेक्ट क्वेश्चंस एमएसक्यूज आर आल्सो आस्क्ड इन गेट. सो यू हैव टू प्रैक्टिस एज मेनी एमसीक्यूज एज पॉसिबल फॉर बोथ द एग्जाम्स. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन. मैम आपने रिप्लाई नहीं दिया. ओके, आई होप आई हैव गिवन द रिप्लाई नाउ. इफ स्टिल नॉट, प्लीज डीएम ऑन इंस्टाग्राम और लीव एन ईमेल. आई विल ट्राई माय बेस्ट टू रिप्लाई एएसएपी. अनदर क्वेश्चन इज एटीट्यूड मेजरमेंट पर एक वीडियो बना दीजिए. डन, नोटेड, वीडियो बन जाएगी. ओके ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन. कैन आई डू काउंसलिंग आफ्टर डूइंग माई मास्टर्स इन साइकोलॉजी मीन वाइल स्टडिंग फॉर क्लिनिकल साइकोलॉजी. सो अकेडमिकली एथिकली इंडिया में एक काउंसलिंग साइकोलॉजिस्ट बनने की जो रिक्वायरमेंट है वो यही है दैट यू शुड पोजेस अ मास्टर्स इन साइकोलॉजी, चाहे वो मास्टर्स इन काउंसलिंग साइकोलॉजी हो या क्लिनिकल साइकोलॉजी हो या अप्लाइड साइकोलॉजी हो, किसी भी फील्ड में, बट इट शुड बी साइकोलॉजी. सो इफ यू हैव अ मास्टर्स इन साइकोलॉजी यू आर डेफिनेटली अ साइकोलॉजिस्ट, अ काउंसलिंग साइकोलॉजिस्ट इन इंडिया एंड यू कैन बिगिन टू टेक सेशंस. But one small tip or advice that I would like to give at this point, which many of my professors have told me, is to go for supervision. ठीक है, जब भी आप masters के तुरंत बाद इस field में उतर रहे हैं, आप sessions लेना शुरू कर रहे हैं therapy के, please try and have a supervisor who is much more experienced than you are in the field. Because see, we all know कि अभी जो masters का program है वो हमें इस field की practicalities के लिए prepare नहीं कर पाता जितना हमें जरूरत है उतना, है ना. सो इट इज इम्पॉर्टेंट दैट यू हैव समबडी हु इज गाइडिंग यू थ्रू आउट दोज सेशंस सो दैट यू डू नॉट मेस अप एंड यू डू नॉट क्रिएट फर्दर स्टिग्मा इन द फील्ड. अदर पार्ट ऑफ द क्वेश्चन वॉज दैट वेदर यू कैन स्टडी क्लिनिकल साइकोलॉजी मीनवाइल. सो बाय दिस आई एम अज्यूमिंग दैट वेदर यू कैन बिगिन टू यू नो प्रिपेयर फॉर एमफिल क्लिनिकल साइकोलॉजी एंट्रेंसेस नाउ एमसाई. ओके, सो ऑफ कोर्स यू कैन डू दैट. अगर आप सेशंस ले रहे हैं तो साइड बाय साइड किसी भी एंट्रेंस के लिए प्रिपरेशन कर सकते हैं. ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन. मैम क्या आपने जेआरएफ क्लियर किया है? सो नो, आई हैव नॉट गेट क्लियर द जेआरएफ. आई गेव द यूजीसी नेट एग्जाम इन व्हेन आई वाज इन माय फर्स्ट ईयर ऑफ मास्टर्स इन क्लिनिकल साइकोलॉजी एंड एट दैट टाइम आई वॉज एबल टू क्लियर यूजीसी नेट इटसेल्फ. ओके, कौन से कॉलेज या यूनिवर्सिटी से आपने अपना यूजी किया है? सो आई डिड माय बैचलर्स इन अप्लाइड साइकोलॉजी ऑनर्स फ्रॉम मानव रचना यूनिवर्सिटी दैट इज इन फरीदाबाद इंडिया. ओके, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन. मैम आफ्टर एम ए इन क्लिनिकल साइकोलॉजी व्हाट विल बी द बेस्ट ऑप्शन? एमफिल, साईडी, पीएचडी, द मोस्ट आस्क्ड क्वेश्चन ऑफ द ईयर. ठीक है,